वाह बच्चों, देखो इतना सारा चक्का किस गाड़ी का टूटा हुआ है। देखो बच्चों, कितना सारा चक्का है गाड़ी का। देखो कितना बड़ा बड़ा है। देखो बच्चों, वो कौन रो रहा है? किसान भैया, तुम यहाँ पर क्यों बैठ के तुम रो रहे हो? भैया देखो ना, हल का आया था, मेरा सारा गाड़ी का चक्का उक्का तोड़ के जंगल और लेके चला गया है। क्यों हल के क्यों ऐसा किया है? ये किसान भैया, हल के क्यों ऐसा किया है? नहीं पता भैया। देखो हमारा सारा गाय नुकसान के दिया, हमको खेत में जाना है काम करने। देखो बच्चों, देखो टायर तो कितना बड़ा बड़ा है। देखो बच्चों, वीडियो को लाइक करो। वाह, ये किसान भैया तुम रो न, तुम्हारा हम गाय खोज के ला रहे हैं जंगल में से और बना देंगे। तुम रो न, तुम किसान भैया रो न, तुम बहुत अच्छे हो। तुम रो न, यहाँ पर बैठ जाओ। देखो किसान भैया कितने प्यारे हैं, हंसने लगने। देखो किसान भैया हंसने लगे। ये किसान भैया तुम रो न, तो हम तुम्हारे खिलौना बना देंगे। वहाँ देखो बच्चों, चलो जेसीबी खोद के लाते हैं। कहाँ पर जंगल पे रखें क्या जेसीबी? वहाँ देखो बच्चों, कितना प्यारा जेसीबी है। देखो बच्चों, वहाँ चलो इसी जेसीबी से चलते हैं, गाड़ियाँ खोदते हैं। बच्चों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। वहाँ वेरी नाइस। देखो बच्चों, कितना प्यारा है सब। देखो बच्चों, चलो चलो भैया, चलो चलो देखते हैं देखते हैं। चलो देखो कितना अच्छा से जा रहा है पिछला चक्का। देखो वहाँ बच्चों, देखो पीछे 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 से निशान भी बना रहा है। वाह, चलो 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 चलो। ओ यहाँ पर कुछ लौका, यहाँ पर क्या चीज़? ओ हो, जेसीबी है। देखो बच्चों, कितना प्यारा जेसीबी है। देखो कितना बड़ा है बच्चों जेसीबी। देखो बच्चों, वीडियो को लाइक करो। देखो कितना प्यारा जेसीबी है बच्चों। वाह वेरी नाइस। वाह, चलो इसको सीधा कर देते हैं जेसीबी से। चलो इसको सीधा कर देते हैं। वो भारी नहीं हो पा रहा है क्या? चलो इसको हम हाथ भी मिला के सीधा कर देते हैं। हाथ से भी गिर जा रहा है। चलो इसको हम सीधा कर देते हैं जेसीबी से। ओहो, ये सीधा हो गया। देखो बच्चों, देखो इसकी भी देखो बच्चों, इसका भी चक्का नहीं था, लग रहा है इसी का चक्का वहाँ पर टूट के बिखरा हुआ है। देखो बच्चों, जेसीबी कितना प्यारा है, तो बहुत ज़बरदस्त जेसीबी है। देखो इसमें दो दो को हर लगा हुआ है बच्चों, वेरी नाइस। चलो इसको जेसीबी पे लोड कर देते हैं बच्चों। वहाँ देखो, चलो इसको जेसीबी पे लोड करके लाते हैं यहाँ पर और देखते हैं। चलो बच्चों, जेसीबी पे लोड करके लाते हैं। देखो वाह वेरी नाइस। नहीं तो ये तो नहीं लोड हो रहा है। चलो पकड़ लेते हैं। देखो बच्चों, देखो पकड़ के ला रहे हैं। देखो वाह वेरी नाइस बच्चों, वीडियो को लाइक करो। देखो जेसीबी वाला, ओहो जेसीबी तो गिर गई। वाह, चलो फिर से लाद देते हैं इस पर। ये तो गिर जा रही है बार बार। देखो अब लाद गई अच्छा से। चलो घुमा के लेके चलते हैं। वाह वेरी नाइस। चलो बच्चों, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो आ गया। देखो बच्चों आ गया। चलो इसको चक्का लगा देते हैं, देखते हैं किसका किसका चक्का है। चलो बच्चों, आप लोग तब तक लाइक करो, हम इसका चक्का लगा रहे हैं बच्चों। वीडियो को लाइक करो। तो बच्चों, उल्टा करके जेसीबी का चक्का तो लगा दिए। चलो इसको अब सीधा कर देते हैं बच्चों। वाह वेरी नाइस। देखो वो कितना भयंकर जेसीबी है बच्चों। वाह वेरी नाइस। चलो इसको भी यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। और क्या चीज़? वो अभी तो चक्का अभी। ये किसान भी आप क्या चीज़ टूटा है? भैया देखो हमारा तत्तर टूट गया है। आपका धन्यवाद, मेरा जेसीबी बना दिए हैं। ठीक है किसान भैया, कोई बात नहीं। चलो इसका आप तत्तर जोड़ कर आते हैं बच्चों। चलो चलो, तुम अरे किसान भैया तुम यहाँ पर रहो, हम तुम्हारा तत्तर खोज कर लाते हैं। वाह वेरी नाइस बच्चों, वीडियो को लाइक करो। वाह ब्यूटीफुल। वाह वेरी नाइस बच्चों। वाह देखो, चलो चलो चलते। ओहो, यहाँ पर पीला पीला खा है। वाह ये देखो, तत्तर तो मिल गया। देखो मिट्टी में दबाया हुआ है तत्तर। देखो बच्चों वेरी नाइस। चलो जल्दी जल्दी हटाते आते से। देखो मिट्टी में तो दबा गया एकदम, लग रहा है एकदम कचरा हो गया। देखो बच्चों, वाह देखो कितना बड़ा तत्तर है बच्चों। देखो इसकी भी चक्का गायब है, लग रहा है इसका भी चक्का वही जो है। चलो इसको उठा देते हैं जेसीबी से। वाह, चलो इसको उठा देती हूँ। वाह देखो तो उठने लगा बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। वाह वेरी नाइस बच्चों, वीडियो को लाइक करो। चलो इसको उठा के जेसीबी पे लोड कर देते हैं, क्योंकि इसकी चक्का नहीं जा पाएगा। चलो इसको उठा के जेसीबी पे लोड कर देते हैं बच्चों। वाह चलो उठा के लेके चलते हैं। वाह धीरे धीरे लेके चलते हैं बच्चों। वीडियो को लाइक करो। देखो घुमा रहे हैं, देखो कितना भयंकर तत्तर है। देखो बच्चों कितना बड़ा है। चलो तुम आए बोला अगला सौ ऊपर करके उठा लो, ये ऐसे करो। चलो जैसे भी भैया तुम चलो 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 चलो। वाह वेरी नाइस। चलो बच्चों, चलो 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 चलो। देखो आ गया यहाँ पर आ गया। देखो बच्चों यहाँ पर आ गया। चलो इसको तत्तर को उतार के चक्का लगा देते हैं बच्चों। चलो उतार के चक्का लगा देते हैं। उल्टा पलटते हैं, पहले इसको पलट देते हैं। देखो बच्चों, ये तो उल्टा करके चक्का लगा दिए। देखो इसको छत चक्का है बच्चों। देखो तत्तर का घूम रहा है भी। देखो बच्चों, देखो छत चक्का है। देखो ये भी घूम रहा है बच्चों। वाह वेरी नाइस। देखो किसान भैया का, चलो इसको पहले से जा कर देते हैं, तब कुछ बात आगे करते हैं। देखो बच्चों, किसान भैया का सारा तत्तर जैसे भी बना दिए। ये किसान भैया तुम खुश हो ना? हाँ भैया मैं खुश हूँ। देखो बच्चों, किसान भैया तो सारा बना दिए बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। वाह वेरी नाइस।